إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَحْلُ الْأُقْدَةَ مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُ قَوْلِي رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا إِنَّكَ أَنتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ معزز حاضرین، ہر قسم کی تعریف، بڑائی اور بزرگی اللہ رب العالمین کے لیے لائق و سزاوار ہے، اور درود و سلام ہو تمام انبیاء کرام پر، بالخصوص ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے قیامت تک آنے والی انسانیت کا رہبر و رہنما بنا کر عرب کی سرزمین پر مبعوث فرمایا اور آپ کے ساتھ اپنے کلام کو نازل فرمایا اور اس کلام کی تبیین کی ذمہ داری اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العالمین کی طرف سے منزل پیغام کو جو چاہے وحی جلی کی شکل میں ہو یا وحی خفی کی شکل میں، دوسرے الفاظ میں قرآن کی شکل میں ہو یا حدیث کی شکل میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پیغام کو پوری امانت اور دیانت کے ساتھ ہم تک پہنچایا. اب میری، آپ کی اور قیامت تک آنے والے آخری فرد کی اخروی نجات کا مکمل انحصار اسی بات پر ہے کہ ہم اپنی زندگی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین اور طریقے کے مطابق گزاریں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. معزز حاضرین، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کا تذکرہ چل رہا ہے. بالخصوص سیرت طیبہ میں غزوہ احد سے تعلق رکھنے والی کئی باتیں آپ کے سامنے اب تک آئیں. یہ 12واں 13واں خطبہ ہو سکتا ہے اس سلسلے میں جو ہم کر رہے ہیں، غزوہ احد، جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں واقع ہونے والے اہم واقعات میں سے ایک ہے، بہت ہی اہم، اور اپنے اندر بہت ساری نصیحتیں اور اپنے سے اندر بہت سارے ایمان افروز واقعات سمیٹے ہوئے یہ قصہ اور یہ واقعہ آپ کے سامنے بیان کیا جا رہا ہے. پچھلے خطبے میں آپ نے سنا کہ جنگ اختتام پذیر ہوئی اور کس طرح سے حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابو سفیان، جو اس وقت ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، ان کے درمیان مکالمہ ہوا. اس کے بعد کے جو معاملات آئے اس کے بارے میں آپ نے سماعت فرمایا، اور اس سے پہلے کے خطبے میں بالخصوص آپ نے شہداء کی عظمت کے سلسلے میں باتیں سماعت فرمائیں کہ کس طرح سے حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد گرامی حضرت عبداللہ ابن عمر ابن حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ رب العالمین نے جنت میں اکرام بخشا. اس کے علاوہ شہداء سے تعلق رکھنے والی مزید باتیں آپ کے سامنے آئیں
कि किस तरह से शहीद की रूह को अल्लाह रब्बुल आलमीन जन्नत के अंदर सब्ज़ परिंदों के अंदर दाखिल कर देता है। वो परिंदे जन्नत के अंदर घूमते रहते हैं, जन्नत की नहरों में से पीते हैं, जन्नत से खाते हैं, जन्नत के फलों में से। याकुलु मिन थिमारिहा, ताकुलु मिन थिमारिहा कहा गया। फिर आकर अर्श के तले जो किंदीलें लटकी हुई हैं उन किंदीलों में बसेरा करते हैं। इस सिलसिले में बहुत सारी बातें जिनका ताल्लुक अकीदे से भी है आपके सामने पिछले खुतबे में मैंने बताई। आगे आग बढ़ते हैं, मैदान जंग है, मुशरिकीन अब जाने की मुकम्मल तैयारी कर चुके हैं, अब वो लौटना उन्होंने शुरू कर दिया है। यहाँ पर मैदान जंग है जहाँ पर शहदा की लाशें हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहदा को तलाश कर रहे हैं, लाशों को आइडेंटिफाई किया जा रहा है। जैसे कि आपने सुना कि लाशों का मुसला किया गया था, नाक कान काट दिए गए थे, इसी तरह से सीना और पेट को चाक कर दिया गया था, और बाज़ दफ़ा सहाबा इकराम के शर्मगाहों के साथ भी जो है इसी तरह का मामला किया गया कुफ्फार के ज़रिए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को आइडेंटिफाई कर रहे हैं, अलग अलग सहाबा को आइडेंटिफाई। अब यहाँ से सहाबा की लाशों को आइडेंटिफाई करना, उनकी शनाख्त करना और उनकी तदफीन का मामला शुरू हो रहा है, तदफीन का मामला शुरू हो रहा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि साद इब्ने रबी कहाँ हैं, साद इब्ने रबी कहाँ हैं। देखिए, साद इब्ने माज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, साद इब्ने अबी वक्कास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, साद इब्ने रबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, साद इब्ने उबादा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, बहुत साद हैं इस सीरत के अंदर और सहाबा में साद नामी बड़े मशहूर सहाबा इकराम गुजरे माशाल्लाह। तो उसके अंदर यहाँ पर जिक्र हो रहा है हज़रत साद इब्न रबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जो मदीने के अमीर तरीन शख्सियतों में से एक थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अफिल अमवाति हुआ अम फिल अहिया, मुझे साद नज़र नहीं आ रहे हैं, साद अमवात में हैं या अहिया में हैं, यानी जिंदों में हैं या फिर वो शहीद हो गए हैं, कौन मुझे साद की खबर ला कर देगा, कौन मुझे बताएगा कि वो जिंदे हैं या उनका शुमार मुर्दों में हो गया है, यानी वो शहीद हो चुके हैं। तो हज़रत साबित जैद बिन साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, ऐ अल्लाह के नबी मुझे इजाज़त दें, मैं साद की खबर आपको लाता हूँ, मैं साद इब्न रबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खबर लाता हूँ। हज़रत साद इब्न रबी वही सहाबी हैं जिनकी मुआखात हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से हुई थी, और वो मशहूर वाक़या आपके सामने इससे पहले बयान किया जा चुका है कि किस तरह से उन्होंने अपनी तमाम दौलत का आधा हिस्सा अपने भाई को हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ को देने की ऑफ़र रखा और कहा कि ये मेरी सारी दौलत, मेरे घरदार, यहाँ तक कि मेरे दो बीवियों में से एक बीवी को मैं तलाक भी देने के लिए तैयार हूँ तुम्हारे लिए मेरे भाई। ये थे हज़रत साद इब्न रबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। ये बात अलग है कि हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ ने उनसे कुछ ना लिया बल्कि बाजार का रास्ता तलब किया कि मेरे भाई तुम्हारा जो भी है वो तुम्हारे पास रहे, अल्लाह उसमें बरकत दे, तुम मुझे बाजार का रास्ता बताओ। ये मामला इससे पहले आपके सामने आ चुका है। ये वही साद इब्न रबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है। हज़रत साद इब्न रबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तलाश में हज़रत ज़ैद इब्न साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, बहुत बड़े सहाबी हैं और कुरान के माहिरीन में से हैं, कुरान के जो माहिरीन सहाबा थे, यहाँ तक के हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जिन सहाबा को कुरान को जमाने की जिम्मेदारी दी, कुरान को कंपाइल करके एक शक्ल में एक तरफ जमा करने की जो जिम्मेदारी दी थी, उन सहाबा इकराम की जो कमेटी थी उस कमेटी के हेड थे हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। इतने बड़े सहाबी और कुरान के उस कदर माहिर, कुरान के बहुत बड़े आलिम थे। उन्होंने कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे इजाज़त दें, मैं जाकर साद इब्न रबी को ढूंढता हूँ और मालूम करता हूँ कि उनकी शहादत हो गई है या फिर वो जिंदे हैं। तो गए ढूंढते हुए गए यहाँ तक कि हज़रत साद इब्न रबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मिल गए, साद इब्न रबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मिल गए और बिल्कुल चंद सांसें बाकी थी, ज़िंदगी की थोड़ी सी रमक बाकी थी हज़रत साद इब्न रबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मुलाकात हुई हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साद मुझसे कहा है कि मैं तुम्हारी खबर लाऊँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम तक सलाम भिजवाया है। हज़रत साद इब्न रबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अल्लाह के नबी का सलाम पेश किया। फिर हज़रत साद इब्न रबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से आखिरी बातें हुई, बिल्कुल आखिरी बातें। अब कुछ ही पलों में हज़रत साद इब्न रबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आँखें मूंदने वाले थे, तो उन्होंने कहा कि जाओ मेरी कौम के पास जाओ, कौम इनकी कौन, अंसार के पास जाओ, मेरी कौम के पास जाओ, अंसार के पास जाओ, उनको मेरा सलाम सुनाना, मेरा सलाम मेरी कौम को सुनाना और उनसे कहना कि फ़ला उज़्र लकुम
इन खलस इला नबीना तुम्हारे पास उस दिन कोई उजर नहीं होगा। जाओ मेरे कौम को बताओ, इन खलस इला नबीना तुम्हारे पास उस दिन कोई उजर नहीं होगा जिस दिन तुम्हारे नबी तक दुश्मन पहुंच जाए और तुम्हारी वह आईनू का तत्रीफ हो और तुम्हारी आंखें अभी छपट रही हों, यानी तुम्हारी आंखें अभी ब्लिंक कर रही हैं, तुम्हारी आंखों में इतनी जान बाकी है, पूरी तरह से तुम भी खत्म होने को हो लेकिन आंखों में अभी जरी सी भी जान बाकी है, उस पल भी तुम्हारे पास कोई उज्र नहीं होगा अगर दुश्मन तुम्हारे नबी तक पहुंच जाए। क्या मतलब इसका? आखिरी सांस तक, आखिरी दम तक तुम्हें अपने नबी की हिफाजत करनी होगी, यहां तक के तुम्हारी आंख के अंदर अभी इतनी ताकत बाकी है कि वो सिर्फ झपक सकती है, उस पल भी अगर तुम ये कहो कि नहीं ऐ अल्लाह हमारे नबी तक दुश्मन आ पहुंचा और हम इस हालत में थे कि कुछ नहीं कर सकते थे, सिर्फ हमारी आंख झपक रही थी, ये उज्र भी तुम अल्लाह के सामने बयान नहीं कर सकते। समझ में आ रही बात? ये उज्र भी तुम बयान नहीं कर सकते, आंख भी जब तक झपक रही है, थोड़ी सी भी आंख के अंदर बाकी है, अगर रमक जिंदगी की जरी सी भी रमक बाकी है, उस पल तक तुम्हें अपने नबी की हिफाजत करना होगा। जाओ मेरी कौम को यह बात, मेरा पैगाम साद इब्न रबी का आखिरी पैगाम सुना देना। ये हजरत जैद इब्न साबित से कहा, हजरत साद इब्न रबी रजी अल्लाह तआला अन्हु ने। तो ये पैगाम हजरत साद इब्न रबी रजी अल्लाह तआला, और उसके बाद उनकी शहादत वाक़े हो जाती है। ये थे हजरत साद इब्न रबी रजी अल्लाह तआला, यानी जिंदगी के आखिरी लम्हात में भी अगर कोई फिक्र है तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फिक्र है, और आखिरी वसीयत और तलकीन भी अपनी कौम को कर रहे हैं तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत की कर रहे हैं। और किस हद तक अल्लाह के नबी की हिफाजत की जाए? उस हद तक जहां पर जिंदगी की चंद ही रमक बाकी है और आंख सिर्फ झपक सकती है, हाथों में दम नहीं है, पैरों में दम नहीं है, आंख सिर्फ झपक रही है, इस पल भी एक आदमी को इस कोशिश में लगा रहना चाहिए कि नबी की हिफाजत किस तरह से हो। अल्लाह अकबर। ये हजरत साद इब्ने रबी रजी अल्लाह तआला ने अपनी कौम को तलकीन करवाई हजरत जैद इब्ने साबित रजी अल्लाह तआला के जरिए। तो ये एक मामला पेश आता है, सहाबा इकराम को जमा किया जा रहा है, सहाबा इकराम की शनाख्तें हो रही हैं। जैसा कि इससे पहले मैंने आपके सामने बताया कि हज़रत अनस बिन नज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सिलसिले में बताया था, उनको मुसला किया गया है, फिर उनकी बहन ने आकर उनकी शनाख्त की। इस तरह से मामला हो रहे हैं, अपने अपने रिश्तेदारों को, अपने अपने भाइयों को सहाबा इकराम आइडेंटिफाई कर रहे हैं, उनकी शनाख्त हो रही है, तदफीन का सिलसिला शुरू हो गया है, तदफीन का सिलसिला शुरू हो गया है। ऐसे में एक सहाबी, ऐसे में एक लाश, एक शहीद की लाश वहाँ पर मिलती है, उन्हें देखकर सहाबा हैरान रह जाते हैं, अरे ये यहाँ क्या कर रहे हैं, इनकी तो मौत वाकई हो चुकी है, ये तो शहीद हो चुके हैं, ये यहाँ क्या कर रहे हैं, ये तो काफिर थे, ये यहाँ क्या कर रहे हैं। ये थे हजरत उसैरिम रजी अल्लाह तआला अन्हु। हजरत उसैरिम रजी अल्लाह तआला अन्हु हैं सहाबा जो उनके शहर वाले थे, जो उनको बचपन से जानते थे। ये सहाबा इकराम ने जब इन्हें देखा कि इनकी लाश पड़ी है तो सहाबा हैरान रह गए, उसैरिम को क्या हुआ, ये शहीद हो गए हैं, हम तो इन्हें दीन की दावत देते देते थक गए, इन्होंने कभी इस्लाम कबूल नहीं किया, यहाँ तक के इस्लाम के मोतरिजीन में थे, एतराज़ करने वालों में से थे, लेकिन आज शहीदों के अंदर हैं, इनको क्या हो गया। बाद में मालूम हुआ कि बिल्कुल जंग के कुछ ही पलों पहले, कुछ ही लम्हात पहले इस्लाम कबूल उन्होंने किया है, जंग के अंदर आ गए हैं, जंग के अंदर आए और आकर जामे शहादत नोश फरमाया। सहाबा इकराम उन्हें देखकर हैरान रह रहे हैं कि ये आदमी जो कल तक मुसलमान नहीं था, आज शहदा की सफ के अंदर उसकी लाश पड़ी है। अल्लाहु अकबर। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने पढ़ा कि ये वो जन्नती, कहा कि ये वो जन्नती है। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि इन्होंने तो दीन के अंदर एक नमाज भी अदा नहीं की, एक नमाज भी इस सहाबी ने नहीं पढ़ी है। ये थे हजरत उसैरिम। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब इनके बारे में बताया गया, ऐ अल्लाह के नबी उसैरिम शहीद हो गए हैं और उन्होंने तो दीन में एक नमाज भी नहीं पढ़ी, अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो जन्नती हैं, आपने फरमाया कि वो जन्नती हैं, सुभानअल्लाह। तो उसैरिम रजी अल्लाह तआला अन्हु ये वो सहाबी हैं, ये मालूम होना चाहिए, जिन्होंने दीन इस्लाम में दाखिल होने के बाद एक नमाज भी अदा नहीं की, लेकिन एक रोज़ा भी नहीं, एक नमाज भी नहीं, दूसरा कोई फ़र्ज़ उन्होंने अदा भी नहीं किया, अभी आज ही मुसलमान हुए हैं, आज ही जामे शहादत उन्होंने नोश फरमाया और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान रिसालत से, आपकी ज़बान सदाकत से, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो ज़बान जहाँ से सिर्फ वही की रोशनी में नुत्क होता था, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वो जन्नती हैं, सुभानअल्लाह। ये थे हज़रत उसैरिम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। इसके बाद
एक और शख्स है, बहुत बड़ा पहलवान, बहुत बड़े पहलवान, इब्ने कुज़मान गालिबन नाम है, बहुत बड़ा पहलवान, यहाँ तक के मुशरिकीन को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाने वाला, बहुत ज़्यादा इन्होंने नुकसान पहुँचाया था, यहाँ तक के 7-8 लोगों को इन्होंने मौत के घाट उतारा था। ऐसे शख्स को देखा जब गया कि बहुत ज़्यादा ज़ख्मी है, बहुत ज़्यादा ज़ख्मी है, तो उठाकर एक तरफ लाया गया, उठाकर एक तरफ ले जाया गया, और वहाँ पर उनसे जब बात हुई तो उन्होंने कहा, उस शख्स ने मरते हुए कहा कि मैं दीन हक के लिए, इस्लाम के लिए, इलाउ कलीमतिल्लाह के लिए, अल्लाह के कलीमे के लिए, दीन के लिए मैं इस जंग में शामिल नहीं हुआ हूँ, बल्कि मैं कौमियत, वतनियत, अपने कौम के नामूस की खातिर, यानी इंसान के अंदर अपनी असबियत रहती, मदीने वाले हमें किसके सामने झुकने वाले नहीं, उन्हें कौन की नहीं रहते कि नहीं, मक्के वाले आंधे कौन की नहीं आते कि नहीं, हम जो है लड़ेंगे और हमारी कौम वालों को कुछ ना हो, इस जज्बे के तहत वो आदमी शामिल हुआ था, इस जज्बे के तहत शामिल हुआ था, कोई दीन इस्लाम से उस आदमी का वास्ता नहीं था, दीन इस्लाम के दिफा के लिए, अल्लाह के कलीमे की बुलंदी के लिए नहीं शामिल हुआ था, बल्कि उसने कहा कि मैं तो बस कौमियत की खातिर, वतनियत की खातिर मैं इस जंग के अंदर शामिल हुआ। बहुत ज़्यादा ज़ख्म आ चुके थे, ज़ख्मों की वो आदमी ताव नहीं ला सका, और न ला कर उसने अपना गला काट लिया, अपना गला काट लिया, और वहीं पर वो आदमी अपने आप को उसने ज़बह कर लिया और वहीं पर मर गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस आदमी की खबर बाद में जब पहुंचती है तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके लिए जहन्नमी होने का ऐलान फरमाया कि ऐसा आदमी जहन्नमी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे जहन्नमी होने की यहाँ पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खबर दे दी। तो यहाँ पर मालूम हुआ, देखिए कितना बड़ा अमल है जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह, जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल कितना बड़ा अमल है, एक दूसरा जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह भी अल्लाह के नबी के साथ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लश्कर में, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आदमी जंग लड़ रहा है, अल्लाह की राह में जिहाद कर रहा है, इसके बावजूद एक आदमी जहन्नम रसीद कर दिया जाता है नीयत में इखलास न होने की बिना पर। मालूम यह हुआ कि दीन इस्लाम के अंदर इखलास नीयत किस कदर अहम है। हम सबको भी इस सिलसिले में बहुत काम करने की मेरे भाइयों ज़रूरत है, हमें मुखलिस बनना पड़ेगा, हमारे अंदर इखलास हो। इन्नमल आमालु बिन्नियात, आमाल का दारोमदार नियतों पर है। व इन्नमा लिकुल्लि इम्रिइन मा नवा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर बंदे को वही मिलता है जिसकी उसने नियत की। किसी ने नेम के लिए किया, किसी ने फेम के लिए किया, किसी ने दौलत के लिए किया, किसी ने वाहवाही के लिए किया, किसी ने किस चीज़ के लिए किया हो उसको वो चीज़ मिल जाएगी, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन के हाँ ऐसे आदमी को जिसकी नीयत में खोट है अल्लाह रब्बुल आलमीन के हाँ कुछ भी नहीं मिलेगा। यहाँ तक कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला ने जिस हदीस को बयान करने से पहले 3 मरतबा बेहोश हुए, मशहूर हदीस है, उसके अंदर सबसे पहले जिन लोगों का हिसाब लिया जाएगा वो यही लोग हैं, बेहतरीन लोग, सखी, शहीद, आलिम, कारी, जिसने दीन इस्लाम के उलूम को फैलाया, जिसने अल्लाह की दीन में खूब दौलत को निछावर किया, एक शहीद है, एक पहलवान, ताकतवर आदमी, जिसने यहाँ तक के दीन इस्लाम की खातिर लड़ते लड़ते अपनी जान को जान न समझा और अपनी जान का नजराना पेश किया, ऐसे शख्स को भी मुंह के बल घसीट कर जहन्नम रसीद कर दिया जाएगा, महज इसलिए कि उसकी नीयत ठीक नहीं थी, उसकी नीयत के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन की रज़ा और खुशनूदी नहीं थी, तो उनका ये हश्र होगा। इसीलिए मेरे भाइयों, हम जो भी करें इस बात का ख्याल रखा जाए कि हमारी नीयत साफ़ हो, हमारी नीयत खालिसतन लिवजहिल्लाह हो, अल्लाह रब्बुल आलमीन की रज़ा, अल्लाह रब्बुल आलमीन की खुशनूदी हमें मतलूब हो। वरना एक आदमी अल्लाह के नबी के साथ जिहाद करके भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झंडे तले, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमारत में, जंगे उहद में शरीक होकर भी एक आदमी जहन्नम रसीद हो सकता है, महज इसलिए कि उसकी नीयत सही नहीं थी। इसका ख्याल रखा जाए, नीयतों की इस्लाह, और ये कंटिन्यूस प्रोसेस है, कंटिन्यूस प्रोसेस कि हमारी नीयतें साफ़ हों, नीयतें पाक हों, नीयत को हम बिल्कुल साफ़ रखा करें, नीयत के अंदर किसी किस्म का मैल, किसी किस्म का गदलापन शामिल ना हो, जो भी किया जाए वो अल्लाह की खातिर, अल्लाह रब्बुल आलमीन की रज़ा की खातिर किया जाए। तो ये एक मामला जो यहाँ पर पेश आता है। उसके बाद सहाबा इकराम की तदफीन शुरू हुई, सहाबा इकराम की तदफीन शुरू हुई तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को देखा। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा तो बहुत रोए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना रोए हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का बयान है कि हमने इससे पहले नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना गमज़दा कभी नहीं देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में इससे पहले भी बड़े बड़े हादसात वाक़े हुए हैं,
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में बहुत सारे उतार चढ़ाव और वह हादसात और हिजरत और इससे बड़े बड़े बहुत सारे मामलात पेश आए, लेकिन इतना ज़्यादा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रकीक और इतना ज़्यादा टूटा हुआ और दिल से बहुत ज़्यादा गमज़दा अल्लाह के नबी को कभी नहीं देखा गया था। हज़रत इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अल्लाह के नबी की उस हालत को देखा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो रहे हैं, यहाँ तक के सहाबा इकराम ने अल्लाह के नबी के हिचकियों की आवाज़ सुनी। सुभान अल्लाह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिचकियों की, रोते हुए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिचकियों की आवाज़ सहाबा इकराम ने सुनी है। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जुदाई अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इस कदर नाकाबिले बर्दाश्त थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो पड़े और ऐसा रोए कि सहाबा इकराम ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोने की आवाज़ को महसूस किया, जो कि ऐसा बहुत ही रेयर अल्लाह के नबी की ज़िंदगी में हुआ है। तो मालूम यह होता है कि अम्बिया इकराम भी गमज़दा होते हैं, अम्बिया इकराम भी गमज़दा होते हैं, अम्बिया इकराम को भी गम होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे पहले गमज़दा हुए हैं, हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की यहाँ वफ़ात पर हुए, इसके बाद भी अपने फ़र्जंद हज़रत इब्राहीम जिनका नाम था उनकी वफ़ात पर भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है गमज़दा हुए। यहाँ तक कि अपने बच्चे को जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें भी हमारी ज़िंदगियों में इस तरह के मामलात उतार चढ़ाव गम तकलीफ़ात हादसात से एक आदमी की ज़िंदगी हमेशा महफूज नहीं है, मामून नहीं है, ये दुनिया की ज़िंदगी है, तो इस तरह के मामलात पेश आते रहते हैं। ऐसे में रोना, गम करना, तकलीफ़ में मुब्तला होना कोई बुरी बात नहीं है। ये तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं जिनको आप देख रहे हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक गम में मुब्तला हैं। गम में मुब्तला होना, गम करना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन उस गम में मुब्तला होने के बाद अपनी ज़बान से नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल करना, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तकदीर का शिकवा करना और इसके अलावा और भी अनाप शनाप किस्म के अल्फाज अपने ज़बान से निकालना, ये ज़्यादा बुरी चीज़ है, ये मज़मूम चीज़ है। गमज़दा होना नहीं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नल ऐन लतदमउ, अल्लाह के नबी ने फरमाया आँख रोती है, वल क़ल्ब यहज़नु, और दिल गमज़दा होता है, आँख रोती है, दिल गमज़दा होता है, वला नक़ूलु इल्ला मा युर्ज़ी बिही रब्बुना, लेकिन हम वही कहते हैं जो हमारे रब को राज़ी करने वाला होता है। आँख रो रही है, दिल गमज़दा हो रहा है, लेकिन ज़बान क्या कह रही है? ज़बान सिर्फ वही कलिमात अदा कर रही है जिससे हमारा रब राज़ी होता है, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। तो यहाँ पर हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की वफ़ात, हज़रत हमज़ा की शहादत पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा गमज़दा होते हैं। फिर तदफ़ीन का जब वक्त आया तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हमज़ा की तदफ़ीन में एक कब्र में हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने जहश रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को शामिल किया। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने जहश रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को उनकी कब्र में, यानी मामू भांजा, दोनों कौन है? मामू भांजा, हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के भांजे हैं और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साले साहब हैं हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने जहश, हज़रत ज़ैनब बिन्त जहश रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के भाई हैं आप। तो मामू भांजे को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक कब्र के अंदर शामिल किया। और इसी तरह से आपने सुना कि हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अम्र इब्ने हराम को अम्र इब्ने जमू रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ इस तरह से शामिल किया गया कब्र के अंदर। कुरान जिसे ज़्यादा आता है, कुरान जिसे ज़्यादा हिफ्ज हो उसे ज़्यादा तरजीह देते हुए पहले दाखिल किया गया, और किबले की तरफ जो रुख करके कब्र के अंदर करवट लेटाना होता है, किबले की तरफ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले उस सहाबी को सबसे ज़्यादा करीब किबले के उसे रखा जो ज़्यादा कुरान जानते हैं, उसके बाद दूसरे, उसके बाद दूसरे, उसके बाद, यानी एक कब्र में दफन करने का मतलब एक के ऊपर एक लादा नहीं गया, याद रखें इसे, एक के ऊपर एक लादा नहीं गया बल्कि उन्हें करवट करके किबले की रुख सुलाया गया, लेटाया गया, और सबसे पहले वो होते कब्र के अंदर सबसे पहले जो उनको कुरान ज़्यादा मालूम होता, कुरान का हिफ्ज ज़्यादा होता, कुरान का इल्म जिन्हें ज़्यादा होता। इस तरह से ये मामला पेश आया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तदफीन से पहले हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का भी मामला पेश आता है। अल्लाह के नबी ने अपने चचा की लाश को देखा, हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सय्यिदुश्शुहदा की लाश को जब अल्लाह के नबी देखा तो अपने आप को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुश्किल से काबू कर पा रहे थे। ऐसे में बहन हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आती हैं हज़रत ज़ुबैर से, उनके बेटे से, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं अपनी माँ को रोको, इधर आने मत देना, अपनी माँ को रोको, वो अपने भाई को इस हाल में देख नहीं पाएंगी, अपने भाई को रोको। हज़रत ज़ुबैर गए, उन्होंने जाकर हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को रोकने की कोशिश की कि अल्लाह के नबी मना फरमा रहे हैं, आप देख नहीं पाएंगी। तो उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से देखने की इजाज़त चाही, अय अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे देखने की इजाज़त दें। और इतनी ज़्यादा कवीयुल ईमान थी हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, और गोया कि अगर मैं तशबीह दूँ तो ये कहना मुबालगा नहीं होगा कि हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा शेरनी थी, शेरनी, सुभान अल्लाह,
अल्लाह के नबी की फुप्पू हैं और आपका ख़ानदान देखिए हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह तआला ना, इसीलिए तो ज़ुबैर जैसा बेटा था उनका सुभान, और पोता भी था तो अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर जैसा पोता था। ये थी हज़रत सफ़िया, उन्होंने कहा कि अल्लाह के नबी देखने की इजाज़त दी जाए, तो देखा उन्होंने अपने भाई हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को। अल्लाह के नबी शुरू में नहीं चाह रहे थे कि वो अपने भाई को इस हाल में देखें। ये हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा थी। फिर तदफ़ीन की गई, सहाबा इकराम की तदफ़ीन। और एक बात याद रहे कि शहीद को गुस्ल नहीं दिया जाता, शहीद को गुस्ल नहीं दिया जाता, जो हथियार है और जो ज़िरह वगैरह पहनी हुई है उस ज़िरह को निकाल दिया जाता है, बस ज़िरह को निकाल दिया जाता है, हथियारों को उनसे अलग कर दिया जाता है। उसके बाद जैसे हैं शहीद, जैसे हैं वैसे उन्हें कब्र के अंदर दाखिल कर दिया जाता है, यहाँ तक कि उनके ज़ख्मों को भी नहीं धोया जाता, ना कि उनकी ज़ख्मों को पोछा जाता है, जैसे हैं वैसे ही उन्हें कब्र के अंदर दाखिल किया जाता है, यहाँ तक कि उनकी नमाज भी नहीं पढ़ी जाती, उन पर नमाज भी नहीं पढ़ी जाती। ये शहीदों का मामला होता है, ये उनका ये एज़ाज़ होता है, उन्हें ऐसे ही दाखिल किया जाता है। और दूसरी रिवायात में ये बात मालूम होती है कि वो कल क़यामत के दिन भी ऐसे ही उठेंगे, और उनके लिए ये चीज़ बाई से फ़ख्र होगी कि वो लोग हैं, लोग उन्हें देखते ही पहचान लेंगे कि ये वो लोग हैं जिन्होंने अल्लाह के दीन में अपनी जान को जान नहीं समझा। जान जो इंसान के लिए सबसे ज़्यादा महबूब होती है, जान से ज़्यादा किसी को कोई चीज़ प्यारी नहीं होती है, गरचे कि आदमी ज़बान से इनकार करता है लेकिन मौका आने पर ये इस बात को डिस्कवर करता है कि उसे अपनी जान सबसे ज़्यादा महबूब होती है। ये वो लोग हैं जिन्होंने अपनी जान को अल्लाह की राह में जान नहीं समझा। कल क़यामत के दिन जब उठेंगे तो इनकी ज़ख्मों से खून बह रहा होगा लेकिन उस खून से मुश्क की खुशबू आ रही होगी, सुभान अल्लाह। लोग देखेंगे तो पहचान जाएंगे कि वो लोग हैं जो अल्लाह की राह में जिन्होंने अपनी जान का नजराना पेश किया। तो ये शहीद थे जिनकी तदफीन हुई। इसके बाद एक और वाकया यहाँ पर जो पेश आया, हज़रत हमना बिनत जहश, हज़रत हमना बिनत जहश रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हमना बिनत जहश रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आती हैं, उन्हें ख़बर दी जाती है कि आपके भाई शहीद हो गए, अब्दुल्लाह बिन जहश शहीद हो गए। उन्होंने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा, अपने भाई के लिए मग़फ़िरत की दुआ की, आपके भाई शहीद हो गए। जैसे उन्होंने सुना, देखिए एक औरत के लिए, एक औरत है सिन्फ़ नाजुक जिसे कहा जाता है, अल्लाह की बनाई हुई नाजुक चीज़ एक औरत है, सुभान अल्लाह। हज़रत हमना बिनत जहश क्या कुर्बानियाँ हमारी माओं ने, हमारे असलाफ़ ने, हमारी सहाबियात ने दीन इस्लाम की खातिर पेश की होगी, सुभान अल्लाह। कहा गया कि आपके भाई अब्दुल्ला बिन जहश को शहीद कर दिया गया। हज़रत हमना बिनत जहश रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने बिल्कुल हिम्मत दिखाई और कहा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन वस्तगफरत, और उन्होंने अपने भाई के लिए मग़फ़िरत की दुआ की। उसके बाद कुछ देर आगे बढ़ी तो किसी ने कोई आए और कहा कि आपके मामू हमज़ा इब्ने अब्दुल मुत्तलिब, आपके मामू शहीद कर दिए गए। उन्होंने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा और बहुत ज़्यादा उन्होंने पढ़ा, और उसके बाद उन्होंने उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ की। फिर आगे बढ़ी हज़रत हमना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, और आकर एक आदमी कहने वाले ने कहता है कि आपके शोहर मुसअब बिन उमैर शहीद कर दिए गए, आपके शोहर मुसअब बिन उमैर शहीद कर दिए गए हैं। यहाँ हज़रत हमना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा चीख उठती हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये मंज़र अपने आँखों से देख रहे हैं, ये मंज़र अल्लाह के नबी अपने आँखों से देख रहे हैं। उस वक्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इन्ना ज़ौजल मरअति मिनहा बिमकान, यकीनन एक औरत की ज़िंदगी में उसके शोहर का एक अलग ही मकाम होता है, एक औरत की ज़िंदगी में उसके शोहर का मामला ही मुख्तलिफ होता है। भाई का जब सुना, मामू का सुना, यकीनन सब्र किया, लेकिन जब शोहर का मामला, हज़रत मुसअब, और शोहर भी कैसा सुभान अल्लाह, हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जैसा शोहर, तो चीख उठी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ पर एक तारीख़ी जुमला कहा जो सब औरतें सुने, और तमाम मर्द, और मर्द और औरत का रिश्ता ही ऐसा होता है, मियाँ और बीवी का रिश्ता ही ऐसा होता है। अल्लाह के नबी ने फरमाया इन्ना ज़ौजल मरअति मिनहा बिमकान, बेशक एक औरत के लिए उसकी शोहर का मकाम ही अलग होता है, और एक शोहर के लिए भी उसकी औरत का मकाम और उसका मकान और उसकी जगह बिल्कुल अलग है। ये रिश्ता बहुत ही मुतहर, बहुत ही पाकीज़ा है, मियाँ बीवी का ये जो रिश्ता है। यहाँ पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सुकून का बाइस ये रिश्ता है। याद रखें जितने नौजवान हैं, सब लोगों के लिए हमारी यही तलकीन होती है कि ये रिश्ता, इसे अल्लाह के नबी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वमिन आयाति ही अन खलक़ लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन लितस्कुनू इलैहा व जअल बैनकुम मवद्दतन व रहमा इन फी ज़ालिका लआयातिल लिक़ौमिन यतफक्करून। अल्लाह की निशानियों में से है ये जो मर्द औरत का जोड़ा है, ये जो मियाँ बीवी का जो ताल्लुक है, ये जो रिश्ता है, अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है। कहा गया वमिन आयाति अन खलक़ लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन, क्यों बनाया जोड़ा, क्यों बनाया,
लितस्कुनु इलैहा, ताकि तुम सुकून पाओ, सुकून एक दूसरे को, शोहर को बीवी से और बीवी को शोहर से सुकून मिले, यही इस रिश्ते का सबसे अहम मकसद है, लितस्कुनु इलैहा, और तुम्हारे दरमियान अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मवद्दत और रहमत को वदियत फरमाया, दाखिल फरमाया। आपस में याद रखें, फितरत यही है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की फितरत यही है, और इस फितरत से कोई बाहर निकलने की जसारत ना करे, कोशिश ना करे। शोहर को बीवी से चाहिए कि सुकून हासिल करे, बीवी को शोहर से चाहिए कि सुकून हासिल करे, और सुकून अगर है भी तो इस रिश्ते के अंदर ही महसूर है, याद रखा जाए। इस रिश्ते के बाहर अगर कोई झांक रहा है, इस रिश्ते के बाहर अगर कोई किसी गैर महरम या फिर किसी नाजायज़ रिश्ते की तलाश के अंदर है, सुकून को हासिल करने के लिए, प्लेजर को हासिल करने के लिए, तो याद रखें इसके अंदर आदमी को सिर्फ बेइत्मीनानी मिलेगी, सिर्फ बेइत्मीनानी मिलेगी, इस्तराबे कल्ब मिलेगा, खौफ मिलेगा, डर मिलेगा। लेकिन अगर हाँ वाकई में किसी चीज़ के अंदर सुकून है, राहत है, कल्बी इत्मीनान है, तसल्ली है, तो वो मियाँ और बीवी के रिश्ते में है। तो जितना कोशिश आदमी कर सके अपने इस रिश्ते को मजबूत करने की कोशिश करे, अपने इस रिश्ते को टाइम दे, अपने इस रिश्ते में सब्र करे, और आपस में एक दूसरे से खूब मोहब्बत आदमी करने की कोशिश करें मियाँ बीवी, और इस रिश्ते के बाहर कोई आदमी, और ख़ास तौर से इस दौर के अंदर जहाँ तमाम तर वसाइल इस सिलसिले में फराहम है, इस सिलसिले में बाहर झांकने की कोई कोशिश ना करे। तो यहाँ पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बातें हज़रत हमना बिनत जहश रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के ताल्लुक़ से फरमाई। तो ये मामलात यहाँ पर पेश आ रहे हैं। इसके अलावा सहाबा इकराम की तदफीन के दौरान और भी इस तरह के मामलात पेश आते हैं, इंशाल्लाह आने वाले खुतबात में आपके सामने मैं जिक्र करने की कोशिश करूंगा। आखिर में अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें इन असलाफ़ उम्मत के नक्श कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए, इनके जैसा अकीदा अपनाने की तौफीक अता फरमाए, इनके जैसी सुन्नत और इत्तबाए सुन्नत का जज्बा अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे अंदर दाखिल फरमाए, और दीन की वो समझ अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें अता फरमाए जो समझ इन सहाबा इकराम के पास थी, और ताउम्र अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें हालत ईमान और हालत इस्लाम पर बाकी रखे, और जिस दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन इस दुनिया से उठाए उस दिन हालत ईमान और हालत इस्लाम और हालत तौहीद पर उठाए। वाखिरु दावाना अनिलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व आलिही व सहबिही व सल्लम तस्लीमन कसीरा।